अगर आप ऑनलाइन से परचेस कर रहे तो हो जाओ सावधान। साउंड सुनो मेरे। हेलो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हो ये भाई ने है ना एसी परचेस किया ऑनलाइन से। इन्वर्टर मॉडल वो भी आप देख सकते हो यहाँ पर। इसके आउटडोर की रैपिंग भी मैंने निकाला। जस्ट अपन अभी इंडोर टू आउटडोर कनेक्टिविटी कनेक्ट करके अपन इसे टेम्पररी चालू करके नीचे ही देखने वाले हैं, ताकि कोई मिस्टेक रहा तो यहीं पर इन्हें फॉल्ट को फाइंड इन करके बताते हैं। चलो फिर मैं चालू करके अभी मिलता हूँ आपको। हेलो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हो यहाँ पर एक टेम्पररी एसी को चालू कर रहे हैं। 5 स्टार इन्वर्टर मॉडल। डालो चलाना। सो अभी चालू हो चुका है फ्रेंड्स। अपने को टेस्टिंग करना था। ओके ओके, बंद कर दो। हाँ बंद कर दो, झटका बंद कर दो। ओके बस परफेक्ट है, चालू है। सो फ्रेंड्स, अपन ये इंस्टॉल करेंगे फिर मैं आपको प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा। ऑनलाइन का मतलब तो आप लोग भी जानते ही होंगे, उनकी मर्जी चलती। भाई के कमर का साइज़ के हिसाब से यहाँ पर प्लेट भेज दिए शायद कोने की, जिसने भी कार्गो करवाए। तो अपन करेंगे ऑल्ट्रेशन। ये इसकी प्लेट नहीं है, ये दे दिया। अच्छा दूसरे अंदर का है वो। पूरा यहाँ से यहाँ तक उड़ा दीजिए, पूरा उड़ा दो। इधर बड़ा लाग बता। हाँ तो फ्रेंड्स, यूनिवर्सल प्लेट कौन कौन फिक्स करे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताए। ठीक उसी तरीके से अपन इसकी मार्किंग कर लिए। ये फाइनली फ्रेंड्स, यहाँ पर अपना वर्क कंप्लीट हो गया विद वैक्यूम के साथ। अपना थंबनेल देख सकते हो। अपना थंबनेल अब मारेंगे यहाँ पर एयर निकालने के लिए। आप देख सकते हो पाइपिंग सिस्टम से एयर निकलता है। ये फिर अपन मिलते हैं इंडोर के पास। ऑनलाइन से मंगाने का नतीजा आपको मिल गया होगा फ्रेंड्स। आप देख सकते हो इंडोर के साउंड किस तरह से। बुश का में भी इसका साउंड है और ब्लोर में भी थोड़ा